श्री मनोज मिश्रा जी एंड श्री हिमांशु ठक्कर जी। I would also request Sri Ramaswamy Iyer ji to join us on the stage. मैं बुलाना चाहूँगी श्री रवि अग्रवाल जी को कि वो यहाँ आके हमारी मिनिस्टर श्री उमा भारती जी को सम्मानित करें। थैंक यू सर। Now may I call upon Dr. C. T. Mishra to deliver a welcome address at this occasion. Namaskar. On the concluding day of the India Rivers Week 2014, on behalf of the organizers, it gives me great pleasure to welcome our chief guest, Sushri Uma Bharati ji, Union Minister for Water Resources, River Development, and Ganga Rejuvenation, to this valedictory function. I also welcome special guest Sri Ravi Singh, CEO of the WWF, on this occasion. A very warm welcome to the several river experts and activists who have labored very hard in the last 3 days to deliver the Delhi Declaration on Rivers 2014. This is a seminal contribution of this conclave and which we hope will have a moderating influence on the current policies. I also congratulate the distinguished recipients of the aptly named Bhagirath Prayas Samman, who have valiantly advanced the cause of river conservation under challenging circumstances. Rivers are our ecological, cultural, and economic lifelines. Needless to say, they are like our veins and arteries in our body, and the water is like the blood in our body. They are also intimately and inextricably linked with our religious and spiritual affairs and nurture and nourish us like our mothers. In the last few decades, we have ceased to revere our rivers and instead sought to exploit it and pollute them in all possible ways. This conclave of India Rivers Week is a serious attempt by the civil society to present an alternative viewpoint and take a holistic view of rivers so as to ensure their sustained and healthy role in our civilization. Uma Bharati ji has always been very empathetic to this perspective, and her reverence for Ma Ganga in particular is well known. INTAC as an organization is also deeply concerned with not only our rivers, but all forms of water bodies in the country which are being abused or neglected. INTAC is presently working in restoring the Balaji Ghat in Varanasi and is preparing the riverfront development plan for Patna city. Its mission is to keep our rivers clean, pure, and natural. I am sure that this gathering would keenly await the Honorable Minister's response to the deliberations of the Rivers Week. Thank you. Very briefly, thank you for this. While welcoming our minister, you know that Parliament is in session. She has to be back in the House by 1 o'clock.
So we're cutting short this, the earlier speeches. And I would request now the Honorable Minister to give her speech. मंच पर उपस्थित सभी सम्मानीय अतिथिगण, यहाँ पर उपस्थित इस इंडियन रिवर्स वीक 2000 के आयोजन में भागीदार हुए सभी बहनों एवं भाइयों, अभी हाउस में काले धन पर बहस शुरू हुई है 12 बजे से, और मैं यह अनुमति लेके आई हूँ कि मैं 1 बजे तक हाउस के अंदर होंगी, तो इसलिए मैंने यहाँ आते ही आयोजक गणों से आग्रह किया कि मेरी बात मुझे कहने का अवसर दे दीजिए, अगर आपकी इच्छा हो कि मुझे बोलना है तो, नहीं तो मैं सुनने के लिए भी आई हूँ और मुझे कुछ बताया भी जा सकता है, मैंने ये भी कहा, और अब जब मैंने बोला है यानी अब मुझे सुनने का अवसर नहीं मिलेगा, तो इसलिए मैं आग्रह करूँगी आयोजकों से कि वो मुझे इस पूरे सप्ताह में जो निष्कर्ष आए हैं उनसे अवगत ज़रूर कराएँ, क्योंकि पहले तो मैं बधाई दूँगी आयोजकों को, शायद भारत में तो पहली बार इस तरह का एक आयोजन दिल्ली में हुआ है जिसमें कि इतना अच्छा विचार विमर्श चला है। भारत में कई बातें पहली बार हो रही हैं, जैसे लगभग 67 साल के बाद भारत का पहला लोकसभा का ऐसा चुनाव हुआ है जो डेवलपमेंट के एजेंडा पे हुआ है, नहीं तो इसके पहले के जो चुनाव होते थे वो या तो सेंटिमेंटल होते थे या कम्युनलिज्म वर्सेस कम्युनलिज्म फंडामेंटलिज्म और सेकुलरिज्म इसमें हो जाता था, यानी कि लोगों का भावनात्मक दोहन हो जाता था और लोग एक अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पाने को मुद्दा नहीं बना पाते थे। ये पहली बार हुआ, और दूसरी घटना पहली बार ये हुई कि नदियों का मंत्रालय बना है, नहीं तो इसके पहले नदियों का मंत्रालय नहीं था, ये रिवर डेवलपमेंट जो है वो एक नया बना है, जबकि पानी 3 जगह पर है, पानी वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री में भी है, पानी ग्रामीण विकास विभाग में भी है और पानी कृषि विभाग में भी है, लेकिन पहली और इनलैंड वाटरवेज में भी है, शिपिंग में भी पानी है, लेकिन इसके बाद में भी नदियों के नाम पर मंत्रालय बनाने का जो प्रयोग है वो इस सरकार ने पहली बार किया है, और उसमें एक नदी विशेष के नाम पर एक अलग मंत्रालय में एक असल में तो वो मंत्रालय की पहचान ही गंगा के नाम पर हो गई है, अन्यथा इसमें दूसरी नदियों के भी विषय हैं और गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज भी हैं, तो इसलिए ये जो आयोजन है ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा हमारे मंत्रालय के लिए, इसलिए मैं चाहूँगी कि यहाँ जो एक सप्ताह तक विचार विमर्श चला है इसमें से कुछ लोग तो मेरे परिचित भी हैं, हिमांशु ठक्कर जी से जब हम गंगा अभियान में जुड़े हुए थे तो उनका मार्गदर्शन हम प्राप्त करते रहते थे, और एक नया विषय भी चल पड़ा है इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स का, हमने अभी एक जल मंथन के नाम से एक कार्यक्रम का आयोजन किया और उस आयोजन में हमने 3 दिन का आयोजन रखा जिसमें पहले दिन हमने अपनी मिनिस्ट्री की जो स्कीम है उनमें रिफॉर्म्स कैसे लाए जाएं ताकि लोगों तक वो जल्दी पहुँचें, क्योंकि मुझे इतना दुख हुआ कि हमारा पैसा रह जाता है, पहुँचता ही नहीं है लोगों तक, क्योंकि वो घूमता बहुत है इधर से उधर, तो मैंने राज्यों को बिठाया और अपने मंत्रालय को बिठाया और राज्य के लगभग 70% मंत्रियों की भागीदारी हुई, नहीं तो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरीज आए, और हमने अपने अधिकारियों को उनके साथ बिठाया और हमने कहा कि शॉर्टकट्स निकालिए और फिलहाल शॉर्टकट्स निकालिए ताकि जो बजट होता है वो पूरा का पूरा आम आदमी तक किसी ना किसी रूप में पहुँच जाए, तो पहला दिन इसके लिए हुआ। दूसरा दिन महत्वपूर्ण था आपके इस सप्ताह के लिए, वो था इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स, जिसमें कि नदियों को हम जोड़ें और उसमें हम अधिक से अधिक लोगों का हित कैसे करें नदियों को आपस में जोड़ने का, इसके दोनों पक्ष हैं और इसलिए हमने दोनों पक्षों को बुलाया और हमने इस पर एक पैनल डिस्कशन रखा, जो सोचते हैं कि इसके होने से हानियां क्या होंगी और जो सोचते हैं कि इसके होने से लाभ क्या होगा, लेकिन आश्चर्य की बात यह थी कि राज्यों की भागीदारी हुई वो और जो पक्ष और विपक्ष की भागीदारी हुई वो इसके विरुद्ध नहीं थे, इसको लेकर के आशंकित थे। जो आशंकित पक्ष था उसने जो अपने तर्क प्रस्तुत किए उन तर्कों में से कुछ बातों का समाधान देना बहुत ज़रूरी था और उनसे हमारे मंत्रालय को एक बहुत बड़ा डायरेक्शन मिला दूसरे दिन से, जो इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स पर जो हमने डिस्कशन किया है। आज मेरा क्वेश्चन भी पार्लियामेंट में इसी पे था, लेकिन संयोग से पार्लियामेंट 3 ही क्वेश्चन में घूम गई, तो मेरा क्वेश्चन 7वें नंबर पे था और मैं बड़ी उत्सुक थी कि इंटरलिंकिंग रिवर्स पर हमारे मंत्रालय का जो व्यू है और अब हम किस तरह से उसमें फास्ट ट्रैक में जा रहे हैं उसके बारे में मैं संसद के माध्यम से देश को अवगत करा दूं। खैर वो अब लिखित में तो उत्तर गया ही है,
प्रति प्रश्नों में कुछ और बातें आ जाती वो नहीं आ पाई हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं कि जो व्यक्ति नदी से जुड़ेगा वो प्रकृति और पर्यावरण से ज़रूर प्यार करेगा, और इसलिए जो प्रकृति और पर्यावरण से प्यार करेगा वो पानी के बहाव की दिशा ऐसे ही तय करेगा कि प्रकृति और पर्यावरण को हानि पहुँचाए बगैर हम पानी का बहाव कैसे ला सकते हैं। मैं ये बात इसलिए कह रही हूँ कि हमारे मंत्रालय में जब कोई नए अधिकारी की नियुक्ति होती है या मेरे स्टाफ में जब कोई आदमी आना चाहते हैं तो मैं उनसे एक ही प्रश्न करती हूँ कि आपको पानी अच्छा लगता है कि नहीं। आप यकीन मानिए जिसको पानी से डर लगेगा ना वो नदी के लिए ठीक से काम नहीं कर सकता, नदी या तालाब या पानी के लिए, क्योंकि कई लोग पानी से डरते हैं। तो मैं समझ जाती हूँ कि जो डरेगा वो डर डर के ही बात करेगा फिर। तो कई लोग को, आपको पता होगा, कई लोग को पानी से डर लगता है। मुझे पानी बहुत अच्छा लगता है बचपन से। पानी जिधर होगा मुझे उधर आकर्षण बहुत होगा, तालाब होगा, कहीं भी पानी जमा दिखेगा तो मैं उधर की तरफ बढ़ूंगी, नदी देखेगी तो देखती रहूंगी उसको बहुत देर से। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि पानी के बारे में हमारी स्पष्ट दशा और दिशा हो, और जिसमें नदियों के बारे में हमारी स्पष्ट दशा और दिशा हो। क्योंकि जब हम इस अभियान से जुड़े तो मैंने ये देखा कि हमने किस प्रकार से नदियों को ख़त्म कर दिया। मैं आज तक आश्चर्यचकित हूँ कि क्या हम बांधों की आज दुनिया कितनी आगे बढ़ गई है। हम ऐसी डिज़ाइन नहीं कर सकते थे कि नदियों का अपना इकोलॉजिकल फ्लो भी बना रहता, और साथ में अगर मान लो नदियों का दोहन करना ही था तो हम वो दोहन भी कर लेते और नदियों का अपना जीवन का अस्तित्व भी बना रहता। हमने डिज़ाइन ही इस प्रकार की कर दी कि हमने नदियों को नष्ट कर दिया। क्योंकि बांध की ज़िंदगी कितनी होती है, कुछ सैकड़ा वर्ष बहुत खींचेंगे। जो आज सबसे बड़ा जो मेरा वो कौन सा मेला परियार है क्या, हाँ वो एक है जिसके बारे में आशंका है कि बहुत पुराना हो गया और हमको बार बार जवाब देना पड़ता है कि नहीं अभी कुछ दिनों चल सकता है। उसकी उम्र कितनी है, 80 साल। यानी बांध अधिकतम कितना चलेगा, अधिकतम कितने भी रिपेयर वर्क हो जाएं, कितने भी न्यू टेक्नोलॉजी के अपग्रेडेशन हो जाए तो कितना चलेगा। चलो 100 साल बना लो, 125 साल बना लो, इससे ज़्यादा नहीं चलेगा। लेकिन नदी कब से चली और कब तक रह सकती थी, और वो हमने बनाई नहीं है। नदी बनाई नहीं जा सकती, नदी स्वयं बनती है, वो अपनी व्यवस्थाओं की रचना करती है। नदी और नारी ये संघर्ष से ही अपने अस्तित्व की रक्षा करती हैं, इनको वो सहयोग बहुत मिलता नहीं, अपने रास्ते खुद बनाती हैं। और इसलिए नदी का जो अस्तित्व है वो जो भी है वो उसने अपना निर्माण किया, उसको कोई बना नहीं सकता। तालाब बन सकता है, बांध बन सकता है, पोखर बन सकता है, नदी नहीं बन सकती। मुझे बताइए विश्व का इतिहास उठा के कि वो कौन सी सरकार है जिसने नदी बनाई है। पूरे यूरोप को पढ़िए, अमेरिका पढ़िए, भारत पढ़िए, बताइए नदी किसने बनाई, बांध बनाए होंगे, नदी किसने बनाई है, बनती नहीं है। नदी स्वाभाविक रूप से अपने जीवन का, जीवन की रचना करती है, निर्माण करती है, चुनौतियों का सामना करती है। उसको हम नष्ट कर दें, और नष्ट भी हम एक ऐसे पर्पज के लिए कर दें जो दीर्घकालिक ना हो, जो लंबे समय तक चलने वाला ना हो। इसलिए हमने 2-3 बातें तय की। जो बात ये आ रही है कि मिशन गंगा में देर हो रही है, वो तो होनी है। अभी मंत्रालय बना कब है, मैंने शपथ कब ली है, ये तो नया मंत्रालय है, ये तो नया इनिशिएटिव है। इसमें हमारा प्रधानमंत्री हमको जल्दी काम करने के लिए बोलता है, इसलिए हम जल्दी काम कर रहे हैं क्योंकि उनका हमको हेल्प मिलता है। नहीं तो मेरा मंत्रालय का नोटिफिकेशन हो रहा है 27 मई को, और आखिरी गजट नोटिफिकेशन हो रहा है 22 सितंबर को, जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर मुझे पूरे पावर डेलीगेट कर रहे हैं गंगा रिवर बेसिन अथॉरिटी पर बैठक बुलाने के, डिसीजन लेने को, इम्प्लीमेंटेशन के। उसके बाद फिर मैं बैठ के शुरू कर रही हूँ, और उसके बाद हम कार्यक्रम बना रहे हैं, फिर EFC हो रही है, फिर उनका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होना वो हो रहा है। और इसलिए मैं तो ये मानती हूँ कि ये दुनिया की सबसे फास्ट ट्रैक में काम करने वाली सरकार है, जिसने 6 महीने के अंदर एक मंत्रालय बना दिया, उस मंत्रालय की स्कीम्स तैयार हो गई, अब वो EFC की स्टेज पर हैं, और जैसे EFC की क्लियरेंस होगी उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन तैयार हो जाएगा, शुरू हो जाएगा। और इतना बड़ा दस्तावेज है, आप यकीन नहीं करेंगे, मेरे को याद ही नहीं रहा, मैं सपने भी मैंने वही देखे नदियों के और गंगा के, और दिन भर में भी वही सोचा, रात भर में भी वही सोचा, कई बार नहाया नहीं ठीक से। आप यकीन करिए इस बात का, ऐसा भी हो गया कि पूरे समय दिमाग इसी में लगा रहा, अधिकारियों को लगा रही, अपने पर्सनल स्टाफ को लगा रही, लोगों से मिलती रही, पूछती रही। कई लोग नाराज भी हो गए कि हमें मिली नहीं, मंत्री बन गई तो, हमने कहा हम तो मुख्यमंत्री भी रहे, मंत्री क्या चीज़ होती है। इसलिए ऐसी कोई बात नहीं है, ये काम के कारण नया काम है, नया इनिशिएटिव है। तो ये पूरा रिवर डेवलपमेंट और गंगा रिजुविनेशन बिल्कुल नया इनिशिएटिव है, और ये जो नया इनिशिएटिव है इसमें हमने 2-3 बातों का ध्यान रखा है कि आगे हम अविरल फ्लो सुनिश्चित करेंगे, हम नदी नष्ट नहीं होने देंगे। कोई भी प्रोजेक्ट होगा हम नदी नहीं मरने देंगे, और नदी कैसे जिंदा रह सकती है उतना इकोलॉजिकल फ्लो हम सुनिश्चित करवाएंगे बांध की डिजाइनिंग में ही। और जो बन चुके हैं
उनमें से अब क्या विकल्प निकल सकते हैं? बांधों को मैं अगर मैं कहूँ तोड़ दो बांध, तो ये तो एक्सट्रीम व्यू हो जाएगा। अतिरेक से तो काम नहीं चलेगा। आप बोल सकते हैं अतिरेक में, लेकिन अच्छा रहा कि हमने अपने मूवमेंट के समय भी अतिरेक में नहीं बोला, हमने संयमित ही बोला। और इसलिए रास्ते निकालेंगे, अगर नदियाँ नष्ट हो गई हैं तो क्या और कोई रास्ते से उनको वापस पुनर्जीवन प्रदान किया जा सकता है? कोई नया रूट उनको दिया जा सकता है? क्योंकि नई नदियों ने अपने, कई नदियों ने अपने कोर्स बदले हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोर्स, तो वो एक, वो भी हम विचार है जो हम निश्चित रूप से करेंगे। दूसरी बात हमने ये तय की है कि जो मैंने देखा इस दरमियान में, आपको बताऊं कि जो नदियों के संशोधन के लिए, शुद्धिकरण के लिए जो STPs लगाए गए, खास करके गंगा के लिए, बाकी तो हुए नहीं ज़्यादा, गंगा के लिए जो लगाए गए जायका के प्रोजेक्ट से और वर्ल्ड बैंक के प्रोजेक्ट से, उनको मैंने खुद विजिट किया। और जब मैं बनारस में खड़ी हुई बनारस के एक STP को देखने के लिए, तो STP बिल्कुल ठीक चल रहा था। लेकिन जब मैंने उससे पूछा जो STP चला रहा था, और उसको जब मैंने पूछा कि ये बताओ इसका पानी, ट्रीटेड वाटर कहाँ जाता है, तो इसने कहा नाले में। पहले तो वो घबरा गया कि मंत्री ने पूछा है, और लोगों को ये लगता है कि मंत्री इसी के लिए आते हैं कि वो हमारी गलतियाँ पकड़ें, और मंत्री भी कई बार इस मुद्रा में रहते हैं कि हमें तो गलती ही पकड़ना है, आगे कुछ करना या नहीं करना वो अलग बात है, लेकिन हमें गलती पहले पकड़ना है। ऐसा कम से कम हम लोग, मेरे मन में तो बिल्कुल ही नहीं रहता। मेरे मन में ये रहता है कि काम कैसे हो जाए। तो इसलिए मैंने उसको, पहले तो घबरा गया मेरे खड़े होने से, तो वो बेचारा एक उस STP का मुख्य व्यक्ति था, अधिकारी। फिर मैंने उसको बड़े प्रेम से उसका हाथ पकड़ा, मैंने कहा आप मुझे घबराओ मत, मुझे ये बताओ कि STP का जो पानी है वो आप छोड़ते कहाँ, वो ट्रीटेड वाटर? तो उसने कहा कि नाले में छोड़ते हैं। मैंने कहा नाला कहाँ जाता है? बोले गंगा जी में जाता है। तो मैंने कहा फिर आप मुझे ये बताओ कि वो जो नाला है जिसका ट्रीटेड वाटर आप छोड़ रहे हो जिस नाले में, उस नाले में क्या और भी पानी आता है जो अनट्रीटेड होता है? तो बोले हाँ वो आता है। मैंने उसको तो कुछ नहीं कहा, क्योंकि उसका काम तो STP चलाना था, तो वो ठीक चला रहा था, यानी कि वो ट्रीटेड वाटर वहाँ से निकाल रहा था। मैं वहाँ से चली आई, फिर मैंने अपने अधिकारियों को कहा कि ये तय करो कि ट्रीटेड और अनट्रीटेड दोनों प्रकार का पानी हम नदी में नहीं छोड़ने देंगे, ये तय कर लो, क्योंकि नहीं तो ट्रीटेड वाटर के साथ अनट्रीटेड वाटर जाएगा और पूरे टाइम मॉनिटरिंग नहीं हो पाएगी। जिस देश की हालत ये हो कि रेल के डब्बे को भी जंजीर से बांध के रखना पड़े, उस देश में अनट्रीटेड वाटर जो है वो बड़े आराम से ट्रीटेड वाटर के साथ में छोड़ा जा सकता है। और इसलिए ये तय करो कि हम ट्रीटेड वाटर को भी नहीं जाने देंगे। और तीसरी चीज़ जिसकी तरफ हम आ रहे हैं कि इंडस्ट्रीज़ हैं या और कोई दूसरे उपक्रम हैं, वो उस पानी को लें, ट्रीटेड वाटर को, और उसके दूसरे उपयोग करें। और धीरे धीरे हम इस ओर जा रहे हैं कि हम नदियों से इंडस्ट्रीज़ को पानी ना निकालने दें, उन्हें पानी लेना है तो ट्रीटेड वाटर ही लेना पड़ेगा, और हम उनको ट्रीटेड वाटर दे सकें ताकि वो नदियों से पानी सक ना कर सकें तब तक जब तक कि हम एक इकोलॉजिकल फ्लो हम इतना सुनिश्चित ना कर दें। अभी तो मैं आपको बताऊँ जमुना की हालत ये है कि अगर मैं तय कर दूं कि जमुना का ट्रीटेड वाटर भी जमुना में नहीं जाने देना, तो जमुना में आप कार चला सकते हो आराम से, क्योंकि जमुना का अपना पानी है ही नहीं, वो हथनी कुंड पे ख़त्म हो गया है, और वो थोड़ा बहुत चलता है 10-12 किलोमीटर के बाद में सूख जाता है, क्योंकि इकोलॉजिकल फ्लो की एक जो कॉन्सेप्ट है वो रखी ही नहीं गई। और इसलिए जो डेवलपमेंट जो बहुत ज़ोर ज़ोर से करने लग जाते हैं ना, क्या हुआ भारती जी तुम ये बातें करती हो, परंपराओं और संस्कारों की डेवलपमेंट करो, इसी का परिणाम निकला है ये। अगर ये ठीक से ध्यान रखा गया होता कि नदियों को जीवित रखना है, डेवलप विकास और आस्था को एक साथ चलने दो, क्योंकि ये भारतीय आस्थाएँ विकास की विरोधी नहीं रही हैं, इसलिए भारत में विकास का कॉन्सेप्ट आस्थाओं की उसकी साइंस की साइट को देख करके चले। कि जो लोग ये कह रहे हैं कि नदी को ऐसा रखना, तो ऐसा क्यों कह रहे हैं? जैसे आर्सेनिक की बात आई है, मैं बिल्कुल ब्लेम नहीं करती हूँ नदियों को आर्सेनिक के लिए। कई नदियों के किनारे पर आर्सेनिक फैल रहा है, आपको पता लगा होगा, खास करके गंगा के किनारे पर। मैं बिल्कुल ब्लेम नहीं करती नदियों को। मैंने कहा है कि चलो उस स्पॉट पर लोग बताएंगे कि आर्सेनिक में नदियों का क्या दोष है, वहाँ की व्यवस्थाएं बिगाड़ी गई होंगी, वहाँ का पर्यावरण बिगाड़ा गया होगा, इसलिए गड़बड़ हुई होगी। और अगर वहाँ की हम उस पर्यावरणीय संतुलन को ठीक कर देंगे, तो आर्सेनिक की समस्या अपने आप दुरुस्त हो जाएगी। नदियों को क्यों दोषी ठहरा रहे? अपने पापों को दोषी नहीं ठहरा रहे हो, अपनी गलतियों को दोषी नहीं ठहरा रहे हो, नदियों को ब्लेम कर रहे हो कि वो जहरीली हो गई है, वहाँ का पानी नहीं पी सकते, उसमें जहर घुल गया है, ये कहने लगे हो। तो इसलिए आस्था और विकास का जो मेल है, भारतीय समाज की जो आस्थाएँ हैं, उनकी बेस में कहीं ना कहीं साइंटिफिक लॉजिक जरूर है, और उनका दोनों का मेल करके चले होते तो यहाँ ये कठिनाई नहीं आई होती जो आज खड़ी हो गई है, जिसके डिस्कशन के लिए आज हम लोग यहाँ बैठे हैं। तो मैं बाकी की चीज़ें अभी क्लियर नहीं कर सकती हूँ, बोल नहीं सकती हूँ, क्योंकि हमने पूरे जो कार्यक्रम बनाए हैं नदियों के और गंगा के, वो हमने प्रधानमंत्री जी के यहाँ पर भेज दिए हैं बना करके, और उनकी घोषणाओं से पहले प्रधानमंत्री जी गंगा रिवर बेसिन अथॉरिटी के अध्यक्ष हैं और मैं उपाध्यक्ष हूँ, यद्यपि पूरा पावर डेलीगेशन मुझे है उनके द्वारा,
और एक गजट नोटिफिकेशन उन्होंने मुझे पूरी पावर दे दी है, लेकिन इसके बाद में भी एक बार अप्रूवल के लिए हमारा लिफाफा वहाँ गया है, तो मैं दो तीन बातें मुख्यतः जो नदियों को लेकर के चिंतित हैं उन लोगों को मैं ये बताए दे रही हूँ कि हम एक इकोलॉजिकल फ्लो ज़रूर तय कर रहे हैं जो रिवर सीजन और साइट स्पेसिफिक होगा। रिवर को ध्यान में रखो, सीजन को ध्यान में रखो और साइट को ध्यान में रखो। नदी की धारा 12 मासी बहनी चाहिए, एक बार भी नदी की धारा सूखनी नहीं चाहिए। फिर जो व्यवस्थाएं करनी है वो करो, वो हमारा काम नहीं है। हमारा काम है कि हमें नदी में पूरे समय एक रिलेंटलेस फ्लो चाहिए। इसके बाद में ट्रीटेड वाटर भी हम नहीं जाने देंगे। प्रदूषण के नियंत्रण की जो व्यवस्थाएँ हम कर रहे हैं उसमें हम ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि अनट्रीटेड तो छोड़ दो, ट्रीटेड वाटर का मुँह भी हम नदी में नहीं जाने देंगे। और में हमसे जो सहयोग चाहिए वो हम करने को तैयार हैं। और अगर फिर भी आपने हमारी बात नहीं मानी तो हमको प्रदूषण कंट्रोल पर भी हमको कुछ अधिकार उस नोटिफिकेशन से मिला है जिसमें हम प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड के साथ मिलकर के आगे फिर कार्रवाई की स्थिति में आएंगे। लेकिन पहले हमने यही कहा है कि आप व्यवस्थाएं करिए, सारी इंडस्ट्रीज को भी हमने कहा व्यवस्थाएं करिए कि ट्रीटेड वाटर भी आपको नदी में नहीं जाने देना। तीसरी चीज जो मैं आप लोगों को कहना चाहती हूं वो है नदियों का पर्यावरणीय संतुलन। जो हिमालय से जो नदियां निकल रही हैं या हिमालय के अलावा अन्य जगहों से जो नदियाँ निकल रही हैं जिनके अपने क्लाइमेट हैं, किसी के ठंडे हैं और किसी के गर्म हैं, कोई गर्म से निकल के गर्म में ही विसर्जित हो जाती है, कोई ठंडे से निकल के गर्म में विसर्जित हो रही है, तो विभिन्न प्रकार की उसके किनारे के जो पर्यावरण है उनमें परिवर्तन आता है। और उस दृष्टि से हमने तय किया है कि उन नदियों के किनारे वही वृक्ष हों जो पर्यावरण की दृष्टि से उन नदियों को हर प्रकार की अनुकूलता और सुविधा प्रदान करते हों, और इस दृष्टि से बहुत बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार भी मिले और नदियों के पर्यावरणीय स्थितियों की रक्षा भी हो। ये दो तीन बातें हैं जो मैं आपको बता दी हूँ और आपसे मुझे सुनना था। आप हमारे गुरुजन हो और यहाँ हिमांशु ठक्कर बैठे हैं जो बहुत बड़े जानकार हैं, हमने उनसे इस मामले में ज्ञान ग्रहण किया है। रामा स्वामी जी का नाम बहुत सुना है, आज उनके दर्शन हो गए हैं और मैं तो सबके दरवाजे पर पहुँच जाती हूँ कि प्लीज़ मुझे आगे के लिए बताओ कि मुझे करना क्या है, क्योंकि आप जो बताओगे उसी से तो हमने सीखा है, हमको कैसे समझ हो सकती है। पूरी दुनिया की जो समझ है वो इकट्ठी तो आप ही लोगों के आसपास में होती है, इसलिए मैं इन आयोजक गणों को आग्रह करूंगी कि अब मैं जाऊंगी, मुझे माफ करना, मैं माफी मांगती हूं आप लोगों से, हाउस में पहुंचना है। लेकिन मेरे को यहां जो आप लोगों ने विचार विमर्श किया है आपसे मैं आग्रह करूंगी, आप मुझे निमंत्रण देने के लिए गए थे और आपको देख के ही मैंने हां भर दी, मेरे सामने खड़े थे तो जो नदियों में जो तरलता होती है वो इनके चेहरे पे मैंने देखी, मैंने हाँ भर दी। सच्ची बता रहा हूँ, मैं तो चेहरे से समझ जाती हूँ कि कौन नदी को प्यार करता होगा, क्योंकि नदी की बात तो कोई भी कर सकता है, पावर प्रोजेक्ट वाला भी करेगा, इरिगेशन प्रोजेक्ट वाला भी करेगा, दूसरा भी करेगा और नदी को प्यार करने वाला भी करेगा। अब जो माँ होती है ना वो तो अलग ही होती है, वो तो बच्चे को जब प्यार करती है तो भले ही थप्पड़ मार रही होगी लेकिन प्यार झलकता है ना, तो माँ का प्यार अलग दिखाई देता है। जो नदी से प्यार करेगा वो प्यार उसकी आँख चेहरे पर दर्द झलकता है। तो जब आपने मुझे कहा तो मैं इनका चेहरा देखते ही बोल दी नहीं नहीं मैं तो जरूर आऊँगी आपके कार्यक्रम में, लेकिन अब आपको बस मेरे ऊपर एक एहसान करना है, इतना ज्ञान यहाँ इकट्ठा हुआ होगा मैं समझ सकती हूँ। और अभी हमारी यद्यपि हमारे 21 सूत्र तैयार हो गए हैं गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज के लिए, अविरलता निर्मलता और सुंदरता के, और दो चार दिन में ही उनकी अनाउंसमेंट होने वाली है और इम्प्लीमेंटेशन भी, मैंने कहा था अनाउंसमेंट में और इम्प्लीमेंटेशन में गैप मत रखना, इसलिए EFC हम साथ कर रहे हैं। हम कोई आप बात कह दें और इम्प्लीमेंटेशन 50 साल बाद हो, मैंने कहा ऐसा नहीं, अनाउंसमेंट की डेट और इम्प्लीमेंटेशन की डेट एक साथ शुरू करना, इसलिए एक साथ शुरू हो सके इसी में डिले भी किया है कि तब तक नहीं करूँगी अनाउंसमेंट जब तक कि साथ में हम इम्प्लीमेंटेशन नहीं शुरू करेंगे। सो इसलिए मेरा आपसे आग्रह है कि अभी इम्प्लीमेंटेशन के डिटेल हम तैयार कर ही रहे हैं, और इसलिए मेरा आग्रह है कि आप हमको यहाँ जो महान विद्वानों ने जो भी चर्चा यहाँ पर की होगी वो चर्चा के बिंदु मेरे पास में जरूर भेजना। ये मुझे, मैं सन्यासी के नाते यहाँ आई हूँ तो दक्षिणा मेरे को भेज देना ये वाली, ये मुझे आपसे कहना है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सबको बहुत बहुत प्रणाम करती हूँ, नमस्कार करती हूँ, धन्यवाद देती हूँ कि आपने मुझे बुलाया, और मुझे एकदम भागना पड़ेगा, बिल्कुल मत रोकना पार्लियामेंट जाने के लिए। एक मिनट में लूँगा मंत्रणी जी। आपकी बातें इतनी सुंदर, इतनी मन भावनी हैं और आपने हमारे ऊपर विशेष कृपा की है, पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि हमने जितना भी यहाँ विचार मंथन किया चार दिन तक, और एक पूरा दो घंटे का यहाँ पर जिसको आप नदी जोड़ की बात कर रही हैं, नदी जोड़ प्रोजेक्ट की बात कर रही हैं, इंटरलिंकिंग ऑफ प्रोजेक्ट, उसके ऊपर यहाँ दो घंटे की चर्चा हुई। सिर्फ एक आग्रह आपसे है
कि इसमें जल्दबाजी ना करें। ये निकल के आया है इस हाउस का कि ये प्रोजेक्ट शायद इस देश को कहीं ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है जितने की फ़ायदे देगा। देखिए, आप हैं रिवर गंगा रिजुविनेशन की मंत्री, आप गंगा को वापस ले आएंगे, आप अमर हो जाएंगी, पर अगर इंटरलिंकिंग करेंगे तो फिर आपकी अमरता में कुछ कमी आ जाएगी। ये चीज़ प्लीज़, आपसे ये रिक्वेस्ट है कि इंटरलिंकिंग को थोड़ा बहुत सोच समझ के, और आप चाहे यहाँ आना चाहें, हम आपके मंत्रालय में आ सकते हैं, हम चाहते हैं कि इंटरलिंकिंग को और ज़्यादा डिटेल में डिस्कस किया जाए। उसके बाद आपको मैं एक बात बता के जा रही हूँ कि इंटरलिंकिंग की जो कमेटी है उसमें एक पर्यावरणीय पक्ष को देखने वाली कमेटी है, और हमने जो पैनल डिस्कशन कराया था अभी इंटरलिंकिंग वाले दिन पे, हमने तय किया है कि हम उसका पर्यावरण का असेसमेंट करेंगे पूरा। और पर्यावरण का असेसमेंट करने की कमेटी तुरंत बन गई थी जब टास्क फोर्स जो बनी थी सुरेश प्रभु की अध्यक्षता में, जब टास्क फोर्स पर उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी और वो मंत्रालय में आ गई। और मंत्रालय में आने के बाद में एक पर्यावरण का असेसमेंट करने की एक कमेटी बनी, उस कमेटी के रिकमेंडेशन हम अध्ययन करवा रहे हैं। और एक मिनट, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी, नदियाँ भी एक प्रकार का इंटरलिंकिंग करती हैं और वो नेचुरल इंटरलिंकिंग है। अब प्रयाग में क्या है, वो इंटरलिंकिंग ही तो है, जितने भी प्रयाग कहलाते हैं वो सब इंटरलिंकिंग है, और बहुत ज़्यादा इंटरलिंकिंग है देश में, बस ये है कि वो नेचर ने बनाए हैं। तो हमें भी इंटरलिंकिंग वैसे ही बनाने चाहिए जैसे कि नेचर में बनाए, सेम क्लाइमेट हो ताकि सेम एक्वा लाइफ हो। और जब इन सब बातों का ध्यान रख करके चलेंगे तो संवेदनशील विषय के साथ में चलेंगे, तो इसलिए मुझे इसकी बिल्कुल चिंता नहीं है कि मैं अमर होती हूँ कि मरती हूँ। मुझे इसकी चिंता है कि इस देश में बहुत बड़ी संख्या में लोग भूख से मरते हैं, किसान आत्महत्या करते हैं, गरीब लोग यहाँ मजदूरी करने के लिए पड़े हुए हैं, दो दो तीन तीन एकड़ के किसान हैं क्योंकि वो असिंचित भूमि के स्वामी हैं, और इस कारण से वो भूखों मरते हैं। और इसलिए मुझे अपनी अमरता और मृत्यु की चिंता नहीं है, उनके रोटी और रोज़गार की चिंता है। और इस देश में यातायात बहुत महंगा हो गया है, सड़क और रेल और हवाई जहाज़ महंगे हो गए हैं, पानी के रास्ते निकलेंगे तो लोग आसानी से यातायात होगा, तो फिर लोगों की महंगाई कम होगी, लोग आसानी से जीवन उपयोगी चीज़ें खरीद सकेंगे। लेकिन हाँ, पर्यावरण और प्रकृति का हम बिल्कुल छेड़खानी नहीं करेंगे, राज्यों की सहमति होगी और इंटरनेशनल बाउंड्रीज़ का उल्लंघन नहीं करेंगे। ये तीन बातों का ध्यान में रख करके इंटरलिंकिंग होगा, नहीं तो नहीं होगा, मैं आपको ये कह रही हूँ।